नमस्कार दोस्तों। आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे क्रॉनिक कफ के विषय में। पुराना जड़ीला कफ बलगम। बहुत से लोगों की शरीर होती है बलगम वाली कि जरा जरा सी बात में सर्दी लग जाती है, कफ जम जाता है। आज बात करेंगे जमे हुए कफ के बारे में ही कि जमा हुआ कफ है, सीने में जमा है, नाक में इकट्ठा है और इस तरीके से इतना जड़ीला कफ होता है कि उसको निकालने के लिए बहुत खखार कर निकालना पड़ता है और सूखी सूखी सी खांसी आती है और बहुत बहुत देर तक आती है। बहुत से लोगों को रेगुलर खांसी आया करती है, उनका भी ट्रीटमेंट आज बताएंगे और जड़ीले कफ वालों का भी ट्रीटमेंट आज बताएंगे। क्रॉनिक कफ का इलाज कैसे करना है ये बताएंगे। और सबसे पहले आप लोगों से माफ़ी चाहेंगे, हम आपके कमेंट का जवाब नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि हम थोड़ा व्यस्त थे और 5-6 दिन से बाहर थे और रेगुलर हमारे पास टाइम बिल्कुल नहीं मिला। इस वजह से हम कमेंट का जवाब नहीं दे पा रहे हैं और अभी भी व्यस्तता जारी है और जैसे ही मौका मिलता है हम आपके कमेंट का जवाब दे देते हैं। और माफ़ी चाहेंगे उन लोगों से जो लोग मेरा नंबर मांग रहे हैं। मैं अभी दूसरे काम में बिजी हूँ और मैं अभी डायरेक्ट आपसे ऑनलाइन बात नहीं कर सकता, तो कृपया कमेंट बॉक्स में ही अपनी प्रॉब्लम आप लिखें और जैसे ही मैं मौका पाऊँगा आपको अपनी एडवाइस ज़रूर भेज दूँगा जो मेरे समझ में आएगी। तो दोस्तों, आज का प्रोग्राम शुरू करते हैं क्रॉनिक कफ का। तो जिन लोगों को क्रॉनिक कफ की शिकायत है, यानी पुराना जड़ीला कफ है, जरा जरा सी बात पे सर्दी हो जाती है, यानी कि ठंडी के समय में नंगे पैर चल दिए तुरंत सर्दी हो गई, या कान खुला रहा गाड़ी चला दिए तुरंत सर्दी हो गई, या किसी भी सीजन में दही खा लिए तुरंत सर्दी हो गई, इस तरीके से धूल की एलर्जी हो गई और किसी भी वजह से कोल्ड ड्रिंक पी लिए, ठंडा फ्रिज का पानी पी लिए, तो तमाम तरीके की बातों से मौसम से उनका जो है हो जाता है और कफ जो है लगभग 12 माह परेशान करता है और बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाने पर उसको जो है अंग्रेजी डॉक्टर के पास भी लोग चले जाते हैं। वो डॉक्टर उनको टेम्परेरी रिलीफ की दवा दे देते हैं और रिलीफ हो जाती है और फिर कुछ दिन बाद हो जाती है। होम्योपैथ से भी लोग दवा लाते हैं और उसमें भी टेम्परेरी रिलीफ हो जाती है, फिर लोग इलाज करना बंद कर देते हैं और ये प्रॉब्लम बनी की बनी रहती है और वक्त आने पर फिर से स्टैंड हो जाती है और रेगुलर कफ संग रहता है। बहुत से लोगों ने तो ऐसी भी शिकायत बताई है कि कफ जो है थूक देंगे तो वहीं जम जाएगा। लोगों ने बताया थूक देंगे तो जम जाएगा, हिलेगा नहीं, इतना टाइट कफ रहता है। तो इस टाइप के कफ का, जड़ीले कफ का, टाइट कफ का इलाज हम आपको बताने जा रहे हैं और सूखी खांसी का। तो दोस्तों, जिन लोगों को इस टाइप की शिकायत है, इसमें एक एक प्रॉब्लम और इंक्लूड कर लीजिए कि जिन लोगों को अस्थमा की शिकायत है या अस्थमा टाइप की शिकायत है। यहाँ पर पूरा चैप्टर अस्थमा का नहीं है, यहाँ चैप्टर केवल सूखी खांसी का और बलगम का ही है। लेकिन क्या होता है कि कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है साथ में कि सांस फूलती है और सीने से सू की आवाज़ आती है सांस लेने में। तो सांस भी आदमी जो है जरा सा काम किया सांस फूलने लगी, सीढ़ी चढ़ा सांस फूलने लगी, क्योंकि उसका नजल का रास्ता तो ब्लॉक ही रहता है लगभग ज़्यादातर। तो नाक से सांस ले नहीं पाता, खुल के मुंह से ही सांस लेता है और जहाँ चला तो उसको सांस फूलने उलने लगती है और ये जो है आपके अस्थमा से अटैच प्रॉब्लम है। तो इसका इलाज हम आपको बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, जिन लोगों का क्रॉनिक कफ का शिकायत है उनको बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 हमेशा खानी है। हमेशा से मतलब है कि इसको आप 6 महीने से साल भर तक लगातार खा लें। इसका 20 ग्राम का पैक 80 रुपये का इंडियन आता है और जर्मन का 150 का हो गया है डॉक्टर रिक्वेक का। और इंडियन में इसके पाउंड के भी पैक आते हैं जो कि 500 रुपये के MRP का होगा। अगर उसका डिस्काउंट कटा लेंगे तो 300-400 के अंदर में आपका काम बन जाएगा। आप चाहें तो ट्रायल पैक छोटा ले आएँ, लेकिन आपको खाना रेगुलर पड़ेगा अगर आपको इस मर्ज से हमेशा के लिए निजात पानी है। तो इसका पाउंड ही खरीद लें मेरे सलाह से। तो इसको 5-5 गोली आपको लगातार खानी है, चाहे छोटी सी सिलाएं या बड़ी सी सिलाएं, और ये लगातार ही चलेगी 6 महीने तक, साल भर तक, कोई दिक्कत नहीं है। ये वही चीज़ है जो आपके शरीर में मौजूद है, ये कोई दवा नहीं है।
ये टिश्यू है और ये टिश्यू बॉडी में अवेलेबल है, लेकिन जिन टिश्यूओं की कमी से ये प्रॉब्लम क्रिएट हो जा रही है, ये जो है वही टिश्यू है और आपकी उन टिश्यूओं को कंप्लीट करने के लिए खा रहे हैं आप। और जैसे ही आपका वो टिश्यू कंप्लीट होता है तो ये प्रॉब्लम आपकी सदा सदा के लिए ख़त्म हो जाएगी और दोबारा पलट के होगी भी नहीं। तो 6 नंबर तो आपकी एक सेट मेडिसिन है। और दूसरी मेडिसिन वो बता रहा हूँ जिन लोगों को हफरी आने लगती है, सांस फूलने लगती है, अस्थमेटिक शिकायत है, अस्थमा की प्रॉब्लम है या दमा टाइप की शिकायत है, मतलब कफ तो है ही, साथ में सांस फूलने वाली दिक्कत है, या सीने से साए साए या सू सू या घुन की आवाज़ आती है, उनको जो है 2 नंबर भी लेनी चाहिए, बायो कॉम्बिनेशन नंबर 2। तो ये सिर्फ उन लोगों को बता रहा हूँ जिनकी सांस फूलती है, अस्थमा टाइप की शिकायत है उन लोगों के लिए, दमा टाइप की शिकायत है उन लोगों के लिए। बाकी केवल जड़ीले कफ वाले, केवल पुराने कफ वाले केवल 6 ही नंबर लें, और जिनको सांस फूलती है वो 2 नंबर भी लें। अगर दोनों दवा लेते हैं तो दोनों दवा के बीच में कम से कम 15-20 मिनट का अंतर रखें। तो ये 2 बायोकेमिक तो मैंने बता दी है, जिनमें से आप किसी एक या दोनों को लगातार यूज़ करेंगे 6 महीना 8 महीना तक, साल भर तक, कोई दिक्कत नहीं है। ये टॉनिक है, ये आपके शरीर का टिश्यू है और टिश्यू कंप्लीट होते ही आपकी प्रॉब्लम भाग जाएगी। अब हम आपको बता दे रहे हैं कि इसमें तत्काल रिलीफ आपको कैसे मिलेगी। 5 नंबर 6 नंबर और 2 नंबर तो आप ले ही आएंगे अपने चॉइस के हिसाब से, दोनों या एक, लेकिन आप लाएंगे साथ में 5 ml या 15 ml काली बाइक्रोम 30 नंबर, काली बाइक 30 KALIBICH, तो 30 नंबर में। तो काली बाइक 30 को आप, अगर आप पास गोली होगी पहले से, गोली शीशी है तो आप इसको गोली में बना खा लीजिए, नहीं है तो 10 रुपए की गोली लेते आइए, 5 रुपए की शीशी लेते आइए 1 ड्राम, और उसमें गोली भर करके 15-20 बूंद काली बाइक्रोम डाल दीजिए और उसको डाल के खूब कायदे से मिला दीजिए, और दिन भर में 3 बार 4 बार इसको खाइए 6 नंबर के साथ, या 6 और 2 नंबर के साथ 15-20 मिनट के अंतर से। इस दवा को लेने के 3-4 दिन के अंदर ही आपका सारा कफ एकदम ढीला हो जाएगा। ये जब कफ आपका ढीला हो जाएगा, पूरी तरीके से निकलना शुरू हो जाएगा, तो आप इसको 8-10 दिन तक खाते रहिए। इसके साथ एक दवा और बता दें, जिन लोगों को काली बाइक्रोम से कफ ढीला नहीं हो रहा है, केबी से कफ ढीला नहीं हो रहा है, उनको दूसरी दवा लानी चाहिए, आरम ट्रिप फाइलम। आरम ट्रिप फाइलम 5 ml या 15 ml ले आए और उसको भी गोली बना खा सकते हैं। देखिए, काली बाइक में जिस तरीके से कफ ढीला होता है तो बड़ा आसानी से निकल जाता है, यानी कि हल्का सा झटका आया खांसी का, कफ बाहर, या नाक फंसी हुई है, छिड़का सारा कफ बाहर, नाक साफ, इस तरीके से निकल जाता है। और आरम ट्रिप फाइलम में एकदम पानी हो जाता है, फिर वो रेगुलर बहेगा 1-2 दिन 3 दिन तक, बहती रहेगी नाक, अंदर से जितना माल है वो बह के निकलेगा। तो मैं काली बाइक को ही सपोर्ट करता हूँ कि पहले काली बाइक ही ट्राई करनी चाहिए, तो काली बाइक ही लाएं मेरे हिसाब से। तो काली बाइक 3-4 दिन खा लेते हैं, सारा कफ निकलना शुरू हो जाता है, तो आपको आर्म ट्रिप फाइलम की जरूरत नहीं है। अगर नहीं निकलता है तो आर्म ट्रिप की जरूरत है। अच्छा, कफ निकलना शुरू हो जाता है काली बाइक से और 6 नंबर से, तो आप 10 दिन तक इसका ट्रीटमेंट कर लें, और 10 दिन में आप ये देखें कि आपका कफ, अब अंदर का कफ खत्म हो गया और बनने में कुछ कमी आई है कि नहीं। अगर बनने में कमी आई है तो इसी दवा को रेगुलर चलने दें। अगर कफ बनने में कमी नहीं आई है और कफ उतना ही निकल रहा है, खूब अधिक परिमाण में निकल रहा है, दिन दिन भर कफ निकल रहा है, हर 10-15 मिनट पे आपको एक बार नाक साफ करनी पड़ती है या कफ खखाड़ के थूकना पड़ता है, तो आप जो है इन दवाओं को एक किनारे रख दीजिए थोड़े दिन के लिए सुरक्षित, और एलोपैथिक ट्रीटमेंट पे आ जाइए। अगर आपका कफ बहुत अधिक मात्रा में निकलना शुरू हो गया है और निकलता जा रहा है, हालांकि कोई कष्ट नहीं होता, लेकिन कष्ट यही होता है कि इतना इतना माल रोज दिन भर निकल रहा है, तो उसके लिए हम आपको ये दवा बताएंगे कि आप ग्लैक्सो कंपनी का सिटीजन टैबलेट रोज रात में खाना खाने के बाद 15-20 मिनट के बाद 1 टैबलेट रात में खा लीजिए रोज, कम से कम 10 दिन तक। ये अंग्रेजी दवा चलेगी आपकी, होम्योपैथिक को रोक के। और साथ में ले आइए कोई एक्सपेक्टोरेंट सिरप, जैसे कि
आस्थलीन एक्सपेक्टोरेंट या साइनाब्रॉन एक्सपेक्टोरेंट, तो आपके नज़दीकी अच्छे मेडिकल स्टोर पे चले जाइए और जो भी अच्छा सिरप हो एक्सपेक्टोरेंट फॉर्म में ले आइए उसको, और आधा आधा ढक्कन दिन भर में 3 बार कीजिए आप। चाहे आस्थलीन एक्सपेक्टोरेंट या साइनाब्रॉन एक्सपेक्टोरेंट या और भी सिरप आते हैं एक्सपेक्टोरेंट फॉर्म में जो अवेलेबल हो, मैकबेरी एक्सपेक्टोरेंट, इस टाइप का सिरप कोई भी आप ले आए, आधा आधा ढक्कन दिन में 3 बार पिए, और एक ग्लेक्सो कंपनी का सिटीजन टेबलेट रात में सोते समय खाएं, और 10 टेबलेट का पत्ता आएगा, 10 दिन तक इसको कर लें आप। तो मैं समझता हूँ कि ये दवा के दौरान धीरे धीरे करके आपकी ये कफ वाली प्रॉब्लम लगभग एकदम जीरो हो जाएगी, या 5-10% बचेगी। कफ निकलना भी बंद हो जाएगा, सांस फूलनी भी बंद हो जाएगी, सब कुछ नॉर्मल रहेगा इस दवा के दौरान। और अगर आप लेते रहेंगे तो ये रुका भी रहेगा, लेकिन ये इसका पूरा इलाज नहीं है। जैसे 10 दिन के बाद आपका नॉर्मल हो गया, जीरो हो गया, या 1-2-4% है, तो फिर आप इस दवा को खत्म होने के बाद इसको छोड़ दीजिए। 10 दिन के बाद आप फिर से आप आ जाइए होम्योपैथिक में और अपना 6 नंबर लेना शुरू कीजिए। अब आप दिन भर में 4-4 गोली 4 बार लें, या 5-5 गोली 3 बार लें। इस तरीके से आपको 15-16 गोली दिन भर में खानी है अच्छे इंटरवल पे। जैसे 4-4 लेते हैं तो 3-3.5 घंटे का इंटरवल कर लीजिए, और 5-5 लेते हैं तो सुबह दोपहर शाम कर लीजिए। और आपका 6 नंबर भी, 2 नंबर भी चला रहे हैं तो 2 नंबर भी आप उसी तरीके से इंटरवल करके इन दवाइयों से 10-15 मिनट का अंतर करके ले सकते हैं। और मैं ये भी कहूँगा कि आप जरूर नहीं कि हर समय आप घर पर रहे, हो सकता है कि आप ऑफिस जाते हो या दुकान जाते हो या कहीं काम पे जाते हो, तो हर समय तो आपके साथ दवा नहीं अवेलेबल रहेगी। तो मैं कहूँगा कि आप जो है उसमें 1 ड्राम की शीशी में काली बाइक बना के रख लें जब स्टार्ट करें तो, और 2 ड्राम की भी प्लास्टिक शीशी आती है, तो 1 या 2 शीशी उसको भी ले आए प्लास्टिक शीशी, और उसी में आप 6 नंबर या 2 नंबर, अगर दोनों ले रहे हैं तो दोनों एक एक शीशी में भर लीजिए, एक ले रहे हैं तो एक ही एक शीशी में भर लीजिए, और जेब में बना के रखिए और अपना इंटरवल पे खाइए। जैसे कि तीनों दवा लेंगे तो आप दिन भर में 3-3 बार तीनों लेनी, यानी 9 बार लेनी है। तो एक दवा खाई, 1 घंटे के बाद भी आपको लग रहा है कि हाँ मुंह खाली है, साफ है, दूसरी दवा खा ली। फिर थोड़ी देर के बाद मुंह खाली है, मुंह साफ है, एकदम कोई काम नहीं, तो फिर तीसरी दवा खा ली। इस तरीके से दिन भर में आपको 3-3 बार तीनों में से खानी है, और रेगुलर आप ट्रीटमेंट करते रहें। और जब काली बाइक का काम खत्म हो जाए तो आप अपना 6 नंबर चलाते रहें, और अगर बीच में अंग्रेजी करनी पड़ जाती है तो अंग्रेजी करने के बाद फिर आप होम्योपैथिक में आ जाएं 10 दिन के बाद, और फिर ये रेगुलर 6 नंबर चलाते रहें। 6 नंबर रेगुलर चलती रहेगी 6 महीना, साल भर, कोई दिक्कत नहीं है। 2 साल ये टॉनिक भी है, और आपका टिश्यू कंप्लीट कर रहा है। और ये जैसे ही आपका टिश्यू कंप्लीट होगा आपका कफ का प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा। अगर आपका अस्थमा टाइप का प्रॉब्लम है, दमा का शिकायत है, तो 2 नंबर भी चलाते रहिए, आपका अस्थमा का भी प्रॉब्लम चला हो जाएगा। क्योंकि अस्थमा का अटैक जब आता है तो सीधा अस्पताल जाना पड़ता है, तो वो सब प्रॉब्लम से बचने के लिए अस्थमा का भी, अगर अस्थमा का पेशेंट है तो उसको लगातार लेते रहने चाहिए 2 नंबर भी। तो 2 नंबर भी आप 8 महीना साल भर खा सकते हैं, और 6 नंबर भी खा सकते हैं। तो जैसी आपकी प्रॉब्लम है, एक या दोनों बायोकेमिक रेगुलर चलाएं। तो हमारी रिक्वेस्ट है कि आप इस तरह से ट्रीटमेंट कर लें और बार बार डॉक्टर के पास जाने से बचें, और आप स्वस्थ रह के जीवन यापन करें, और आपका सही ट्रीटमेंट होगा। ये पैसा आपके बॉडी में जाकर लगेगा। ये कोई ऐसी दवा नहीं है कि आपको क्षणिक आराम दे दे और बाद में फिर से तकलीफ पैदा कर दे। ये जो है आपके अंदर की बॉडी के टिश्यू कंप्लीट कर देगी। अस्थमा पेशेंट का अस्थमा खत्म हो जाएगा, अब क्रॉनिक कफ वाले का, एलर्जिक कफ वाले की कफ बनना बंद हो जाएगी, और कफ की शिकायत खत्म हो जाएगी दोस्तों। और पॉन्ड रहने से क्या है कि पूरे परिवार में किसी को भी खांसी होती है तो आप 6 नंबर से दे सकते हैं। आपके परिवार में किसी को भी खांसी आ रही है तो 6 नंबर दे दीजिए। आपके दोस्त यार को किसी को आ रही है दे दीजिए। आपके मोहल्ले में किसी को आ रही है तो दे दीजिए। और फिर इसका 20 ग्राम का पैकेट 80 रुपए के आसपास आता है। आप चाहे तो पैसा भी ले लीजिए, 20 ग्राम भर के दे दीजिए, अपने हिसाब से पैसा ले लीजिए। पौंड आएगा 450 ग्राम करीब का, और आपको वो अगर आप डिस्काउंट करा के ले लेंगे तो 400 या 300 के अंदर में मिल सकता है। तो मैं कहूँगा ये पौंड ले लीजिए, आपको दोबारा खरीदने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। आप साल 2 साल खाएं तो खत्म नहीं होने वाला है, और इससे आप भी सुरक्षित रहेंगे, और परिवार में भी किसी को खांसी या दिक्कत होगी तो उसको भी दे देंगे। दोस्तों आज का प्रोग्राम हमारा केवल यही जहरीले कफ के लिए ही था, और मैंने ये शॉर्टकट इसलिए बताया कि अगर मैं टोटल होम्योपैथिक बताता हूँ तो इसमें बहुत लंबा चैप्टर है, और उसमें पेशेंट को तत्काल आराम हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता।
इसलिए मैं बाद में उसका और दूसरा चैप्टर बताऊंगा, जो केवल होम्योपैथिक से ही इसका कफ का इलाज रेगुलर हो सकता है। लेकिन मैंने इसलिए बताया कि अभी तुरंत आराम मिलना जरूरी है। तो कितना भी पुराना जड़ीला कफ है तो काली बाइक से ढल जाएगा, गल जाएगा, बाहर निकलने लगेगा और 6 नंबर से कंट्रोल में आ जाएगा। और 10 दिन के ट्रीटमेंट के बाद अगर आपको कफ निकलता चला जा रहा है तो वहाँ पर आपको अंग्रेजी दवा लेनी जरूरी है। मेरी अभी यही सलाह है आपको कि वहाँ पर अंग्रेजी दवा लेनी जरूरी है। और आप 10 दिन तक सीजन एक टेबलेट खा लें और एक्सपेक्टोरेंट सिरप ले लें। और एक्सपेक्टोरेंट सिरप का आधा ढक्कन दिन में हम 3 बार खाएं और 10 दिन के बाद इस ट्रीटमेंट को बंद करके फिर से होम्योपैथिक में आ जाए और 6 नंबर कंटिन्यू चलाते रहें। तो दोस्तों आज का प्रोग्राम यही था हमारा, इसीलिए हमने बनाया है कि आज क्रॉनिक कफ वालों को जो है आराम हो जाए। मेरे पास बहुत सी ऐसी कंप्लेंट आई थी कि मेरा 32 साल से है, मैं 54 साल का हूँ, मेरा बचपन से है और ठीक नहीं हो रहा है, 4 दिन ठीक रहता है फिर हो जाता है। तो इसीलिए आज हमको ये प्रोग्राम बनाना पड़ा। तो दवाएं नोट कर लें साहब, ज़्यादा दवाएं नहीं है। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। मिलते हैं अगली वीडियो में।